अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये गाड़ी है ES 350 ES 350। कस्टमर बोल रहा है इसका जो स्टीयरिंग है वो आवाज़ कर रहा है, आप लोग सुन सकते हो। ये इसमें गाड़ी में आवाज़ आ रही है, इसका स्टीयरिंग आवाज़ कर रहा है, सुनिए आप लोग। ठीक है फ्रेंड्स, ये इसके अंदर आवाज़ आ रही है, तो इंशाल्लाह आपको इसके लिए खोलना पड़ेगा स्टीयरिंग। तो हम इसका स्टीयरिंग खोल के आप लोगों को बताते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे होती है। ठीक है फ्रेंड्स, हम खोलते हैं इसका स्टीयरिंग और आपके साथ शेयर करते हैं। ये इसके अंदर आवाज़ है, खोलते और आपको दिखाते हैं हम। हेलो फ्रेंड्स, ये मैंने खोल लिया है, आप लोग देख सकते हैं। मैंने खोल लिया है इसको, स्टीयरिंग को पूरे को। यहाँ रहती है रबड़, वो ओरिंग जिसको बोलते हैं, हाँ अरबी में ओरिंग बोलते हैं, मुझे नहीं पता इसको हिंदी में क्या बोलते हैं। शायद एक रबड़ टाइप रहती है यहाँ, आपको दिखाता हूँ। ये होती है वो, ठीक है। ये टूट गई है, आप देख सकते हो, ये इसके टुकड़े टुकड़े हैं इसके अंदर। मैं आपको दिखाता हूँ उसकी दूसरी, जो मैं नई लेकर आऊँ, ये नई है। ये देखो, ये नई है, ठीक है। ये इसके अंदर से अलग निकल जाती है, दो पीस में आती है ये, ठीक है। इसके अंदर लगती है, छोटे वाली इसके अंदर लगती है। ये रही, ये इसकी पुरानी है, ठीक है। ये अलग निकल जाती है, आप लोग देख सकते हो, देख लो, ये अलग अलग आ गई, ठीक है फ्रेंड्स। ये पुरानी है और ये नई है। ये है नई, ये इसमें लगानी है। मोटर खोल लो, 3 बोल्ट लगे मोटर पे, 1 2 और ये 3 बोल्ट लगे हुए हैं, 2 12 नंबर के, 1 10 नंबर का। मैं बोल्ट भी आपको दिखा दूँ, ये बोल्ट लगे हुए। मुझे 3 बोल्ट खोलने हैं आप लोगों को और इसको इसमें फिट कर देनी है। देखो मैं इसको फिट कर रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। ध्यान से देखना, बाद में मत बोलना कि पता नहीं कैसे किया, अच्छे से नहीं समझाया, ठीक है। अब छोटे वाली लाओ, ये छोटी वाली है, ये इसके अंदर आएगी। ऐसे लगाओ चाहे ऐसे लगाओ, कोई मुश्किल नहीं है, एक ही बात है। चाहे चेंज कर लो इसको भी, चाहे ऐसे कर लो चाहे ऐसे कर लो, एक ही बात है। ये इसके अंदर लगाने, ठीक है। ये ख़राब है, इसके अंदर से ये देख रहे हो आप, ये टूट गई है, ये ग्रीन ग्रीन कलर की टूट गई है इसके अंदर से, इसके अंदर है नहीं, ये टुकड़े ऐसे ग्रीन ग्रीन से ये रहे। हम इसको फिटिंग करता हूँ इंशाल्लाह, और फिर देखते हो उसमें आवाज़ है कि नहीं है। पहले इसमें आवाज़ आ रही थी ठक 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 की, ठीक है फ्रेंड्स। आप लोग अच्छे समझ गए होंगे। ये 3 बोर्ड लगे हुए हैं इसके स्टीयरिंग मोटर में। मैं आपको मोटर भी दिखा दूँ, ये इसकी मोटर है, इसमें 3 बोर्ड लगे हुए, 3 बोर्ड खोलने हैं आपको, 1 2 और एक इधर लगा हुआ, 3 ये लगा हुआ। मैं इसको फिटिंग करके अब दिखाता हूँ, चेक करके आपको इंशाल्लाह। फिटिंग इसकी हो गई है, अब इसको अंदर फिटिंग करना है गाड़ी के। 1 बोल्ट ये है, ध्यान से देख लो, कभी आप बोल्ट गलत खोल दो। 1 बोल्ट ये है, 1 बोल्ट ये है और 1 बोल्ट ये लगा हुआ, यही बोल्ट खोलने हैं आपको। पता लगा आपने ये बोल्ट खोल दिए छोटे वाले को तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। ये 3 बोल्ट खोलने हैं, 1 10 नंबर का है, 2 12 नंबर के है, ठीक है फ्रेंड्स। मैं उसको गाड़ी के अंदर फिट करता हूँ। गाड़ी की फिटिंग हो गई है, मैं करता हूँ गाड़ी स्टार्ट। उससे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ, अगर किसी भाई को मेरे व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन होना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक है, आप मेरे ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मैंने गाड़ी स्टार्ट की, कोई भी गाड़ी के अंदर आवाज़ नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग दे सकते हैं।
फिर एक बार फिर मैं रिपीट करता हूँ एक बात, उसके जो बोल्ट खोले मैंने सिर्फ 3 बोल्ट खोलेंगे मोटर के, 2 12 नंबर के, एक 10 नंबर का। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपसे रिक्वेस्ट है भाई, चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया करें। इंशाल्लाह अगर कुछ पूछना तो आप पूछ सकते हैं। आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। दुआ में याद रखें, अपना ख्याल रखें। या अल्लाह, खुदा हाफिज़।